एक सुंदर से गांव में आरव नाम का एक ईमानदार लड़का रहता था। उसे रास्ते में एक पर्स मिला। ये मेरा नहीं है, मुझे इसे वापस करना चाहिए। तभी एक बूढ़े दादाजी आए और खुशी से पर्स ले लिया। धन्यवाद बेटा, तुमने मेरी बहुत मदद की। कोई बात नहीं दादाजी, मुझे खुशी हुई। तुम बहुत अच्छे बच्चे हो, आओ गले मिलते हैं। हाँ दादाजी। बेटा, ईमानदारी सबसे बड़ा गुण है। हाँ दादाजी, लेकिन क्यों? क्योंकि यह दिल को साफ रखता है। मैं हमेशा ईमानदार रहूंगा।